بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی اس عنوان کے سلسلے میں مختلف آداب ہم اور آپ سنتے آ رہے ہیں. آج لباس کے آداب سنیں گے ہم. اسلامی شریعت نے جہاں ہم اور آپ کو اپنے باطن یعنی اپنے اخلاق کو سدھارنے اور سنوارنے کا حکم دیا ہے، وہیں ہمیں اپنے لباس کے سلسلے میں مختلف آداب سے واقف کروایا ہے اور ان کو اپنانے کی ترغیب دلائی ہے. لباس انسان کی ضرورت ہے، اور اس ضرورت کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ انسان کو کن آداب کا خیال رکھنا چاہیے، اسلامی شریعت نے اس سلسلے میں ہماری مفصل رہنمائی کروائی ہے. لباس کے آداب کے سلسلے میں سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ آدمی کو میسر ہو تو نیا اور بہترین لباس پہنے، اچھے سے اچھا لباس پہنے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن ابی داود کی ایک روایت ہے، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اسے حسن قرار دیا ہے، کہ نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ جب اللہ تبارک و تعالی تمہیں کوئی نعمت دے تو اللہ تبارک و تعالی کو یہ بات پسند ہے کہ تم پر اس کی اس نعمت کا اثر نظر آئے. تو نعمت کا اثر نظر کیسے آتا ہے؟ وہ اچھے لباس میں. اللہ نے آپ کو اچھا لباس دی، اچھی دولت دی ہے، پیسہ دیا ہے، آپ اس کے ذریعے ایک اچھا لباس خریدتے ہیں اور پہنتے ہیں، تو پھر یہ اللہ تبارک و تعالی کی دی ہوئی نعمت کے اثر کو ظاہر کرنے والی بات ہے. یہ پہلا ادب ہے جو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھلایا ہے. عام طور پر آپ یہ بات جانتے ہیں کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں تصوف کا غلبہ ہے، اور تصوف کے غلبے کے نتیجے میں ایک مزاج یہ بھی بنا ہوا ہے کہ اللہ نے دیا ہو تب بھی آدمی جو ہے میلے کچیلے کپڑے، ایک دم بوسیدہ قسم کے کپڑے پہنے، اس کو لوگوں نے پسندیدہ عمل قرار دیا ہے. جبکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام دنیا سے دل نہیں لگاتے تھے، دنیا کے پیچھے نہیں پڑتے تھے، یعنی ایک اچھا لباس ہی مجھے ملے اس کے پیچھے نہیں پڑتے تھے. جیسے بہت سارے لوگوں کے پاس آج یہ معاملہ ہے، ان کی زندگی میں ہمیشہ اچھے کپڑے انہی کے پیچھے پڑے رہنا یہ دنیا کے مقاصد میں شامل ہو گیا. نہیں، ایسا نہیں. لیکن جب اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو کپڑا دیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہتر سے بہتر کپڑا پہنا ہے. متعدد واقعات، متعدد احادیث ہم اور آپ کو اس سلسلے میں ملتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وفود کی ملاقات کے لیے خصوصی لباس تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض لباس کو دیکھ کر صحابہ نے بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ اس سے زیادہ خوبصورت لباس اور اس لباس میں اس سے زیادہ خوبصورت شخص ہم نے اللہ کے نبی کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھا. اللہ کے نبی نے بہتر سے بہتر کپڑا پہنا ہے. ہاں، اگر میسر نہ ہو، اگر میسر نہ ہو تو جو کپڑا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس میں آپ خوش رہیے. آپ کا کپڑا اگر پرانا ہے، پیوند لگا ہوا ہے، تو اس میں عیب کی بات نہیں، شرمانے کی ضرورت نہیں، اگر اللہ تعالیٰ کی نعمت آپ کو میسر نہیں ہے. یہاں جو بات کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اگر نعمت دی ہے تو اس نعمت کا اثر نظر آنا چاہیے. تو افراط و تفریط یہ ہے کہ ایک آدمی لباس ہی کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لے، اسی کے پیچھے پڑا رہے ہمیشہ، یہ افراط ہے. اور تفریط یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے لباس کے ہونے کے باوجود بہتر لباس نہ پہنے. درمیانی راستہ، صحیح راستہ یہ کہ اللہ نے دیا ہے تو اچھے سے اچھا پہنے،
और मैसर ना हो तो जो लिबास अल्लाह ने दिया है उसमें खुश रहे, खुशहाल रहे और दुनिया की रंगीनियों के पीछे पड़ने से अपने आप को बचा के रखे। यही इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ अदब है। तो यह पहला अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है, वो ये है कि हम और आप बेहतर और अच्छा लिबास पहने। दूसरा अदब लिबास के सिलसिले में यह है कि लिबास आदमी के सतर को ढांपने वाला हो, औरत को ढांपने वाला हो। मर्द का सतर वाजिबी तौर पर उसके नाप से उसके घुटने तक का है और बकिया जिस्म को ढांक के रखना भी अच्छा है, बेहतर है। औरत पूरी की पूरी पर्दा है, पूरी की पूरी सतर की चीज है। लिबास के सिलसिले में यह ज़ाबिता कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया है। अल्लाह तआला ने फरमाया, या बनी आदम कद अंजलना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम व रीशा। ए बनी आदम, हमने तुम पर वो लिबास उतारा है जो तुम्हारी सतर की चीजों को छुपाता है, वह रीशा और जीनत का भी बाइस है। लिबास के दो मकसद इस्लाम ने बयान किए, एक तो सतर का ढांपना यानी जिन चीजों को छुपाने का अल्लाह ने हुक्म दिया है उनको छुपाना, और उसके साथ जीनत के लिबास के जरिए इंसान को अल्लाह ने जीनत अता फरमाई। नए जमाने में फैशन इंडस्ट्री का जो तसव्वुर है वो ये कि लिबास के एक ही मकसद को उन्होंने लिया हुआ, या कम अज कम लिबास के एक मकसद को उन्होंने गालिब कर लिया है, और वह मकसद क्या है? ज़ेबो जीनत। इसीलिए जीनत के नाम पर वो सतर के बजाय नुमाइश को ज्यादा पसंद करते हैं। जिन चीजों का छुपाना जरूरी है, मर्दों का मामला हो, औरतों का मामला हो, उसे जाहिर करने को वो बेहतर लिबास समझते हैं। इस्लाम ये कहता है सबसे बेहतर लिबास वो है जो आपकी सतर पोशी करे, जो आपके सतर को छुपाने के काम आए, और उसके साथ फिर वो ज़ेबो ज़ीनत का भी बाइस है। जाहिर बात है इस्लामी शरीयत की नजर में तय करदा यह ज़ाबिता बड़ा अहम है। अब यह लिबास में सतर पोशी में खलल कहां आता है? दो तरह से आता है। या तो ऐसा कम लिबास पहना जाए कि सतर का कोई हिस्सा खुला रहे, नजर आए, यह भी जो है सतर को ढांपने वाला लिबास नहीं है। या फिर लिबास पूरे सतर को ढांपने वाला पहना जाए लेकिन इतना तंग पहना जाए कि पूरे इंसान के वो आजा जिनको छुपाना जरूरी है, जैसे औरत पूरी की पूरी या मर्द का नाप से लेकर घुटनों तक का हिस्सा पूरी तरह मुजस्सम होकर नजर आए, मुजस्सम होकर नजर आए यानी पूरी तरह से फिगर जिसे कहते नजर आए, ऐसा अगर होता है तो यह लिबास भी सातिर नहीं है, सतर पोशी करने वाला लिबास नहीं है। तो मुसलमान को इस बात का हुक्म है, दूसरा अदब यह सिखाया गया है कि लिबास सातिर होना चाहिए, सतर पोशी का काम करना चाहिए। यह लिबास के सिलसिले में इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ दूसरा अदब है। तीसरा अदब यह है कि हर समाज और मुआशरे में मर्दों का एक लिबास होता है, औरतों का एक लिबास होता है। जो लिबास मर्दों का है मर्दों को वही लिबास पहनना चाहिए, जो लिबास औरतों का है वो लिबास औरतों को पहनना चाहिए। मर्द औरतों वाला लिबास पहने या औरत मर्दों वाला लिबास पहने, या लिबास में मर्द औरतों से मुशाबहत इख्तियार करे या औरत मर्दों से मुशाबहत इख्तियार करे, यह जायज नहीं है। सही बुखारी की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की लानत है ऐसे मर्दों पर जो औरतों से मुशाबहत इख्तियार करते हैं, और अल्लाह ताला की लानत है ऐसी औरतों पर जो मर्दों से मुशाबहत इख्तियार करती हैं। इसका मतलब यह हुआ कि इस्लामी शरीयत का यह भी अदब है कि मर्दों को औरतों से मिलते जुलते लिबास, न लिबास के अंदाज में, न लिबास के रंग रोगन में, न लिबास के तर्ज में, जो औरतों वाली खसूसियात होती हैं वो मर्दों वाले लिबास में नहीं आनी चाहिए, और जो मर्दों वाले लिबास की खसूसियात होती हैं वो औरतों में नहीं आनी चाहिए। ये बात हम और आपको याद रखना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने इस बात से मना किया है कि मर्द या औरत अपने लिबास में एक दूसरे से मुशाबहत इख्तियार करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस मुशाबहत वाली बात तमाम चीजों के अंदर है, यानी सिर्फ लिबास की हद तक नहीं। आदमी शक्लो सूरत औरतों वाली बनाए या औरत मर्दों जैसे रहना पसंद करे किसी भी मामले में, यह ना पसंदीदा, उन्हीं में से एक लिबास का भी मामला है जो हमने आपके सामने जिक्र किया।
اسلامی شریعت کا سکھایا ہوا چوتھا ادب جو جس کے ہم اور آپ کو پابندی کرنی چاہیے وہ یہ کہ لباس شہرت سے پرہیز کرنا چاہیے، لباس شہرت سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ لباس شہرت کیا ہوتا ہے؟ ہمارے سماج میں بعض لوگوں کو یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ کچھ ایسا لباس پہننا چاہتے ہیں کہ سب سے ہٹ کر نظر آئیں۔ سماج میں کوئی نہیں پہنتا ایسا کوئی لباس، نئے طرز کا لباس پہننے کی وہ کوشش کرتا ہے، یعنی جس سے وہ لوگوں میں ممتاز ہو۔ ہمیشہ کوشش کرتا ہے کہ کچھ ایسا لباس پہنوں گا جو لباس مجھے لوگوں میں شہرت ادا کرے، نمایاں کرے، میں الگ دکھائے دوں، جس کو ہم کہتے ہیں ہٹ کے نظر آنا، بالکل لوگوں سے تھوڑا سا اور ڈیفرنٹ لگنا۔ اس کی فکر میں ہمیشہ جینا لباس کے معاملے میں، اس سے نبی علیہ السلام نے منع فرمایا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں مسند احمد کی یہ روایت آئی ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ من لبث ثوب شہرت فی الدنیا البسہ اللہ ثوب مذلت یوم القیامہ، جو آدمی شہرت کا لباس دنیا میں پہنتا ہے اللہ تعالیٰ روز قیامت ذلت کا لباس اس آدمی کو پہناتا ہے۔ یہ بڑا اہم معاملہ ہے۔ ہمارے سماج میں عام طور پر لوگ ایک چیز کو سمجھتے نہیں ہیں، فیشن یا بہتر کپڑا، زیب و زینت، یہ اپنی جگہ ایک الگ دنیا، لیکن اگر اس نام پر آپ ایسا لباس پہنتے ہیں کہ جس سے جو ہے سارے لوگوں کی نظر آپ کی طرف اٹھے کہ یہ تو نمونہ ہے، جسے کہتے ہیں بالکل نمونہ نظر آتا ہے، بالکل ہٹا ہوا نظر آتا ہے، بالکل ایک دم ڈفرنٹ آدمی ہے، اور لوگ کہتے ہیں بالکل جو ہے جب بھی آپ دیکھو گے کچھ نہ کچھ یونیک نظر آئے گا، یہ جو عادت ہے اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے۔ اپنے لباس کے معاملے میں اس طرز کو اپنانے والے اچھے لوگ نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت وعید سنائی ہے۔ مسند احمد کی یہ روایت ہے جسے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے حسن قرار دیا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو آدمی شہرت کا لباس دنیا میں پہننا پسند کرتا یا پہنتا ہے روز قیامت اللہ تعالیٰ اسے ذلت کا لباس پہناتا ہے۔ ایک اور ادب ہے جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ لباس کے سلسلے میں ایک ادب یہ بھی ہے کہ لباس پہنتے ہوئے اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ لباس پر ایسی کوئی نشانیاں نہ ہو جو کسی غیر اللہ کی تصویر ہو، یا پھر یہ کہ کسی غیر قوم کی خصوصی علامت یا نشانی قرار پاتے ہو، ایسی جیسے صلیب بنی ہوئی ہو، یا کسی دیوی دیوتا کی تصویر بنی ہوئی ہو، یا پھر ایسی کوئی خاص علامت جو کسی خاص قوم یا مذہب کی خصوصی پہچان مانی جاتی ہے، ایسی کوئی چیز آپ کے کپڑے پہ ہو تو ایسی چیز نہیں پہننی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں، صحیح بخاری اور مسند احمد کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام اپنے گھر میں ایسا کوئی کپڑا نہیں چھوڑتے تھے جس پہ صلیب کا نشان ہو، مگر یہ کہ اس کپڑے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناقاوہ اسے پھاڑ دیتے یا اسے جو ہے ضائع کر دیتے۔ یہ نبی علیہ السلام کا طریقہ تھا۔ تو لباس کے سلسلے میں اس ادب کا خیال رکھنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ فیشن کے نام پہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی آج تو جو ہے آپ کو پتا ہے کہ فیشن کے نام پہ یہ بھی ہوتا ہے، دیوی دیوتاؤں کے لباس لوگ پہنتے ہیں۔ آپ یاد رکھیں وہ پہننا تو دور کی بات ہے، آپ کے لباس پر کسی کی مذہبی یا کسی خاص قوم کی شناخت بننے والی کوئی علامت آپ کے پاس رہے، یہ چیز اسلامی شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہے۔ لباس میں اس بات کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے۔ لباس کے سلسلے میں اگلا ادب اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ سکھلایا بتلایا ہے کہ مرد کو چاہیے کہ مرد سونا پہننے اور ریشم کے استعمال سے پرہیز کرے۔ سونا پہننا اور ریشم کے استعمال سے پرہیز کرے، یعنی زیور کی شکل میں انگوٹھی پہنے یا گلے میں چین پہنے یا جو ہے کوئی بھی اور ہاتھ میں چین پہنے وغیرہ، سونے کی ایسی کوئی چیز پہنے۔ اسلامی شریعت نے مردوں کو اس بات سے منع کیا، اور ایسے ہی ریشمی کپڑا پہننے سے مردوں کو خاص طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ البتہ جنگ کا ماحول ہو یا پھر
आदमी को खुजली वगैरह की शिकायत हो, ऐसी कोई जरूरत हो जिसमें रेशमी कपड़ा आदमी को तकलीफ देने के बजाय आरामदेह होता है या जंग में उससे मदद मिलती है, तो इसमें रेशमी कपड़ा पहनने की छूट है। और ऐसे ही अगर कोई आदमी अपने आम लिबास में, कपड़ा तो आम कपड़ा है, मर्दों की बात हो रही औरतों की नहीं, आम कपड़ा है, लेकिन उस आम कपड़े में आदमी तीन उंगली बराबर जेबो जीनत के लिए कोई नक्शो निगार रेशम का किया होता है, या फिर यह कि अपनी कफ में, अपने कालर में या अपने अतराफ में कहीं रेशम का कुछ इस्तेमाल किया होता है, इस्लामी शरीयत ने इसकी छूट दी हुई है, मर्द को इतनी इजाजत है। अलबत्ता औरत के लिए रेशम भी सोना भी यह तो औरत के लिए हलाल है, औरत को यह चीज इस्तेमाल करनी चाहिए। नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने रेशमी कपड़े के सिलसिले में यह बात बयान फरमाई कि इन्नमा यल्बसुहु मल्ला खलक लहु फिल आखिरा, दुनिया में यह वही पहनता है जिसका आखिरत में कोई हिस्सा ना हो, यानी रेशमी कपड़ा वही मर्द दुनिया में पहनेगा जिस मर्द का आखिरत में कोई हिस्सा ना हो, यह नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया। तो इस्लामी शरीयत ने नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने सोने के बारे में यह भी कहा कि मेरी उम्मत के मुदक्कर यानी मर्दों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इसे हराम करार दिया है। तो सोना और रेशमी कपड़ा मर्द आम हालात में पहनने से परहेज करे, इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ यह भी एक बड़ा ही अहम अदब है। अगला अदब जो हम और आपको इस्लामी शरीयत सिखाती है वो ये कि मर्द को अपना लिबास टखने से नीचे नहीं रखना चाहिए, पैंट हो, पाजामा हो, या फिर यह कि कोई और लिबास हो, ऊपर से अबा पहना हो, कबा सौब पहना हो, या फिर यह कि कोई भी लिबास पहना हो, ऐसा कपड़ा अपने टखने से नीचे नहीं उतारना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मा असफल मिनल कअबैन फहुवा फिन्नार, जो टखने से नीचे हिस्सा कपड़ा जाता है उतना हिस्सा जहन्नम में जलाया जाता है। और अगर कोई आदमी टखने से नीचे न लटकाकर इतना लंबा पहने के जमीन पर खींचता हुआ चले तो फिर ये और ज्यादा बुरी बात है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि रोजे कियामत अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की तरफ देखता नहीं है जो तकब्बुर के मारे अपने कपड़े को खींचता हुआ फिरे। अहले इल्म ने लिखा ऐसे बंदे पे अल्लाह ताला की नजर रहमत नहीं होती है। मैं यहां एक मसले की वजाहत करना चाहता हूं। बाज हजरात ने और बाज अहले इल्म में से भी बाज ने, गर्चे ये कौल मरजू है, लेकिन बाज अहले इल्म ने यह समझा है कि यह ममानअत के टखने से नीचे कपड़ा रखना मना सिर्फ उस वक्त है जब आदमी तकब्बुर की वजह से करे, बगैर तकब्बुर के अगर ना करे तो कोई हरज नहीं है। लेकिन सही मसला यह कि हदीस के अल्फाज पे अगर आप गौर करें तो नबी अलैहिस्सलाम ने दो बातें बयान फरमाई, एक तो यह कहा मा असफल मिनल कअबैन फहुवा फिन्नार, जो टखने से नीचे जाए वो जहन्नम में जाएगा, और दूसरी बात अल्लाह के नबी ने कि तकब्बुर की वजह से जो कपड़ा खींचता फिरेगा उसको अल्लाह तबारक व तआला नजर रहमत भी उस पर नहीं डालेगा। बल्कि सुनन अबी दाऊद की एक रिवायत से तो यह मालूम होता है कि इस बाल यानी अपना कपड़ा लटकाना, टखने से नीचे लटकाना खुद तकब्बुर है, यानी यह नहीं कि उसमें तकब्बुर की नीयत है कि नहीं है, यह मसला नहीं। अबू दाऊद की इस रिवायत की रोशनी में तो मालूम होता है कि वह लटकाना खुद तकब्बुर है। इसलिए मर्द को अपना कपड़ा टखने से नीचे नहीं रखना चाहिए, इसके मुकाबले में औरतों को अपना टखना भी छुपा के रखना चाहिए। इस्लामी शरीयत का यही हुक्म है। यह हमारा अजीब समाज है कि फैशन के नाम पे मर्द औरत बनता जा रहा है और औरत मर्द बनती जा रही है, औरत का लिबास ऊपर से ऊपर उठता जा रहा है और मर्द का लिबास टखना तो छोड़िए और नीचे से नीचे होता जा रहा है। ये इस्लामी शरीयत के जो लिबास के आदाब हैं, लिबास से मुतालिक आदाब हैं, उसकी सरीह खिलाफ वर्जी है। इस बात से हम और आपको परहेज करना चाहिए। लिबास के सिलसिले में एक अदब यह भी है कि जब लिबास पहना जाए तो आदमी दाहिने तरफ से पहनने की कोशिश करे, अपना लिबास दाएं तरफ सीधी तरफ से पहनने की कोशिश करे। बहुत सारे मर्द हजरात हैं जो अपना शर्ट या अपनी कमीज पहनते हैं बाएं हाथ से शुरुआत करते हैं, नहीं
अपने दाहिने हाथ से आप पहनेंगे, दाएं तरफ से पहने, चाहे आप खुद पहने या सामने कोई आपको पहनाए, जैसे आपकी बीवी पहनाए या आपके घर की कोई खातून, कोई भाई ही आपको पहना दे, तो आप पहनते हुए ख्याल रखें कि आपको अपने हिसाब से दाहिनी सिम्त का ख्याल रखना चाहिए। मैं आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम को कान युजिबुहु तयम्मुनु फी कुल्ली शै, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हर काम में सीधी तरफ से, दाहिनी तरफ से करना पसंद था। लिबास के सिलसिले में भी इस्लामी शरीयत का यह अदब है कि हम और आप दाहिनी तरफ से कपड़ा पहनने की कोशिश करें। लिबास के सिलसिले में एक अहम अदब यह भी है कि लिबास अगर हम पहनते हैं तो लिबास पहनते हुए, खास तौर पर नया कपड़ा अगर कोई आदमी पहन रहा है तो नया कपड़ा पहनते हुए ये दुआ पढ़ना ना भूले कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हादा सौफ व रज़क़नीही मिन गैर हौलिम मिन्नी वला कुव्वा। ये कपड़ा पहनने की वो दुआ है जिसे इमाम अबू दाऊद ने अपनी सुनन के अंदर रिवायत किया और शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे हसन करार दिया। यानी ये एक अदब ये भी है कि लिबास नया अगर पहन रहे हैं तो नया लिबास पहनते हुए उसकी जो दुआ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिखलाई है उस दुआ को अपनाना चाहिए। लिबास के सिलसिले में एक अदब है, यह जरूरी नहीं लेकिन मुस्तहब है, यानी पसंदीदा है, बेहतर है कि आदमी को सफेद लिबास को तरजीह देना चाहिए, सफेद कपड़ा पहनना चाहिए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का यह मामला कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तरगीब दिलाते थे, कहते थे इल्बसु मिन थियाबिकुमुल बीज, तुम अपने कपड़ों में से सफेद कपड़े पहना करो, फइन्नहा मिन खैरि थियाबिकुम, इसलिए कि ये तुम्हारे कपड़ों में से सबसे बेहतर कपड़े। जाहिर बात है वो लोग जो मेहनत का काम करते हैं, मजदूरी का काम करते हैं, सफेद लिबास को नहीं रख पाते, वो कम से कम ऐसे कर सकते हैं जब अपने घर पे रहें या कहीं ऐसे मुकाम पे तो सफेद लिबास को पसंद करें। लेकिन एक ऐसा आदमी जिसके पास अपने लिबास की हिफाजत का इम्कान है, वो पाकी सफाई का ख्याल रखता है, अगर वो सफेद लिबास को पसंद करता है तो ये मुस्तहब है, पसंदीदा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये रिवायत मुस्नद अहमद में मरवी है, शेख अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैह ने इस हदीस को सही करार दिया है। और लिबास से मुताल्लिक ही एक अदब ये भी है जिसका तज़किरा पिछले दुरूस में भी हुआ, बदन की सफाई के अहकाम और मसाइल में हमने आपके सामने किया। एक अदब यह भी है कि आदमी को अपने लिबास में खुशबू का इस्तेमाल करना चाहिए। मैंने आपको बताया था कि खुशबू बदन पर भी इस्तेमाल की जाती है, लिबास पर भी इस्तेमाल की जाती है। आदमी को चाहिए कि अपने कपड़े में भी खुशबू इस्तेमाल किया करे, इसलिए कि कई बार ऐसा होता है कि इंसान के पसीने की और उसके साथ साथ जिस माहौल से गुजरता है, किसी बदबू के इलाके से या कहीं भी, तो वहां की जो बू होती है वह कपड़े में रच बस जाती है। और अक्सर जिस्म के पसीने की बू और उसके साथ साथ बाहर की कोई भी बू मिलकर एक अजीब किस्म की बदबू की शक्ल इख्तियार कर जाती है। बसा औकात आदमी को खुद महसूस नहीं होता लेकिन आसपास वाले लोगों को बहुत अच्छी तरह से महसूस होता है। इसलिए आदमी को चाहिए कि आदमी खुशबू का इस्तेमाल करे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी एहतमाम के साथ खुशबू इस्तेमाल किया करते थे, तो हम और आपको भी खुशबू का एहतमाम करना चाहिए। खुशबू के सिलसिले में अलबत्ता इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि औरत खुशबू लगाकर अजनबी मर्दों में ना निकले, कपड़ों पर खुशबू लगाकर अजनबी मर्दों में ना निकले। और ऐसे ही मर्द को इसका ख्याल रखना चाहिए हज व उमरे के वक्त में, हालत हज व उमरा में और अपने जो है एहराम में खुशबू इस्तेमाल करने से परहेज करना चाहिए। इस्लामी शरीयत का यह हुक्म हम और आपको याद रखना चाहिए। यह लिबास से मुताल्लिक इस्लामी शरीयत के आदाब थे जिनको मुख्तसरन मैंने आपके सामने बयान किया। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को लिबास के सिलसिले में इस्लामी शरीयत के सिखाए बतलाए हुए इन आदाब की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।